लखनऊ में हो या बारिश से पानी भर चुका है। आप लोग फुटेजेस में देख सकते हैं। यहाँ पे पानी पूरा फुल भर चुका है। यहाँ पे स्विमिंग पूल बन चुका है। यहाँ पे कोई भी बच्चा डूब सकता है, मर सकता है। इसलिए अपने बच्चों को घर से बाहर नहीं निकालें, नहीं तो वो लोग डूब के कुछ भी हो सकता है। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगली